अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ ऐसी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जिसे पिए बिना यानी सुबह को पिए बिना दिन की शुरुआत नहीं होती, यानी चाय की रेसिपी। और साथ ही साथ होममेड चाय मसाला पाउडर की रेसिपी भी शेयर करूँगी। तो मैंने इस मेजरिंग कप से यानी 2 टेबल स्पून जितना मैंने इलायची लिया है, और 1 टेबल स्पून जितना लौंग, और 4 बादाम, 1 चम्मच जितना सौंफ, और आधा चम्मच जितना मैंने पेपर लिया है यानी काली मिर्च, और 1 इंच का टुकड़ा, 1 से 1.5 इंच का टुकड़ा ये फ्रेश जिंजर है। आप सौंठ का इस्तेमाल कर लें, अगर आपके पास फ्रेश है तो आप फ्रेश इस्तेमाल करें। तो मसाले में सौंठ ही यानी ड्राई जिंजर का ही इस्तेमाल करें। और दालचीनी यानी सिनेमम भी 1 टेबल स्पून जितना ले लें। ये लूज़ चाय पत्ती है और शक्कर चाय बनाने के लिए। तो ध्यान रहे मसाले में सौंठ या सौंठ पाउडर का ही इस्तेमाल करें। मैंने सिर्फ दिखाने के लिए आपको फ्रेश इस्तेमाल किया, क्योंकि मेरे पास फ्रेश अवेलेबल था, इसलिए आपको दिखाने के लिए मैंने फ्रेश इस्तेमाल किया। तो इससे फ्रेश जिंजर को साइड में रख देंगे। इन सब मसालों को हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे पहले, सिर्फ 1 से 2 मिनट तक। तो एक फ्राइंग पैन में हम सबसे पहले इलायची ऐड करेंगे। ध्यान रहे मेजरमेंट का, इलायची की क्वांटिटी सारे मसालों से ज़्यादा है, यानी लौंग और सिनेमम से ज़्यादा है। 2 टेबल स्पून इलायची और 1 टेबल स्पून लौंग और 1 चम्मच सौंफ और आधा चम्मच काली मिर्च और 4 बादाम, और ये दालचीनी का टुकड़ा है इतने साइज़ का, यानी ये भी तोड़ के ऐड करेंगे तो 1 टेबल स्पून है, इसे भी तोड़ के इस तरह से ऐड कर दें और हल्के से इसे ड्राई रोस्ट कर लें। अगर आप सौंठ इस्तेमाल कर रहे हैं तो इसी में डाल के हल्के से भून लें। तो इसे अच्छे से भून लेंगे हम, सिर्फ हल्के से गरम कर लें, ज़्यादा नहीं गरम करें, यानी जलाएं नहीं। अगर आप ज़्यादा दिन तक स्टोर करना चाह रहे हैं यानी ज़्यादा क्वांटिटी में ले रहे हैं तो इसका डबल कर लें। ये जितनी क्वांटिटी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, इस मसाले पाउडर की आप आराम से 10 से 15 दिन तक स्टोर कर सकते हैं। अगर ज़्यादा क्वांटिटी यानी 1 महीने 2 महीने के लिए स्टोर करना चाहते हैं तो बादाम को स्किप कर दें। इसके बदल आप बड़ी इलायची यानी ब्लैक कार्डमम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और अगर आपके पास ब्लैक कार्डमम भी अवेलेबल नहीं है तो अवॉइड कर दें। बिना बादाम या ब्लैक कार्डमम के भी ये काफ़ी अच्छा बनकर रेडी होता है चाय मसाला पाउडर। तो मानसून यानी रेनी सीज़न में इसका ज़रूर से इस्तेमाल करें चाय में, इससे सर्दी ज़ुकाम में आपको रिलीफ़ मिलेगा। तो इसे हल्के से रोस्ट करने के बाद इसे पहले ठंडा कर ले, बाद में बादाम को निकाल के साइड में रख ले। इसे हल्के से ग्राइंड करने के बाद हम बादाम को ऐड करेंगे। तो एक ड्राई ग्राइंडर जार ले लें, उसमें बाकी मसाले ऐड कर दे, बादाम को साइड में रख दे। तो इसे हल्के से ग्राइंड कर लेंगे पहले, क्योंकि बादाम में जो ऑयल होता है उससे ये फाइन ग्राइंड नहीं होगा। तो सबसे पहले इन मसालों को ग्राइंड कर लें, यानी लौंग, चकला, इलायची, सौंफ और ब्लैक पेपर को पहले ग्राइंड कर लेंगे। तो इस तरह से मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है। तो अब हम इसमें बादाम ऐड करेंगे और इसे दोबारा से फाइन सा इसका पाउडर बना लेंगे, ग्राइंड कर ले इसे। जो ये पाउडर आप आराम से 15 से 20 दिन या 10 दिन तक आप चला सकते हैं, यानी स्टोर कर सकते हैं। तो ज़्यादा दिन तक रखना है तो आप बादाम को स्किप कर दें, मैंने पहले भी बताया है। तो अब हम क्या करेंगे, एक मोटर ले लेंगे यानी खल्लर ले लेंगे। इस पहले हम जिंजर का स्किन निकाल लेंगे। जो मैंने मैं इसमें फ्रेश जिंजर का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आप मसाले में सौंठ चाहे तो इतना ऐड करके पीस लें, या सौंठ पाउडर भी 1 चम्मच जितना ऐड करके मसाले में पीस लें। तो इतना ही ऐड करेंगे, ज़्यादा नहीं ऐड करेंगे। चाय मैं 2 कप जितना बना रही हूँ तो इसे इतना ही ऐड करेंगे, इतना इंच यानी छोटा सा टुकड़ा ऐड करेंगे चाय में। तो सबसे पहले हम इसे इस तरह से क्रश कर लेंगे मोटर की हेल्प से। तो इसे हम साइड में रख देंगे क्रश करके, बाद में हम इसे चाय में ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे
एक पैन रख दिया है, सॉस पैन। आधा कप जितना इसमें हम पानी ऐड करेंगे। मैं सबसे पहले चाय पत्ती को उबाल लूँगी, बाद में इसमें हम दूध ऐड करेंगे। चाहे तो आप दूध के साथ सारे चाय पत्ती सब ऐड करके यानी शक्कर ऐड करके उबाल सकते हैं। तो मैंने 3 चम्मच जितना लूज़ चाय पाउडर ऐड कर दिया है, चाय पत्ती, और इसमें मैं शक्कर ऐड कर रही हूँ। आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर ले, फीकी चाहे तो कम ऐड कर ले, मीठी चाहे तो ज़्यादा ऐड कर ले। मैंने 4 चम्मच जितना शक्कर ऐड कर दिया है। इसे अब हम एक उबाल आने देंगे। इसी में हम ऐड कर देंगे जिंजर, जिसे हमने क्रश करके रखा था। फ्रेश जिंजर को ऐड कर देंगे। तो इसे अच्छे से हम पका लेंगे, यानी अच्छे से उबाल आने तक इसे हम बॉईल कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें दूध ऐड करेंगे। तो इसमें अच्छे से बॉईल आ चुका है, यानी चाय पत्ती अच्छे से पक चुकी है। अब इसमें हम ऐड करेंगे मिल्क मैंने 1 गिलास जितना ऐड किया है। तो इसे मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे चाय मसाला पाउडर, जिसे हमने ऑलरेडी रेडी कर रखा था होममेड। तो मैं प्रेफर करूँगी कि इस चाय मसाला पाउडर का इस्तेमाल रेनी सीज़न में ज़रूर से करें, क्योंकि जो हमने इसमें मसाले ऐड किए हैं इससे कफ़ एंड कोल्ड में रिलीफ मिलेगा, यानी थोड़ा आराम मिलेगा। तो इसे इतना ऐड कर दें, आधा चम्मच से थोड़ा कम जितना ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स कर लें। अब इसे बॉईल होने दें, यानी अच्छे से पकने दें। और 2 से 3 कप चाय के लिए इतना ही पाउडर ऐड करें जितना मैंने ऐड किया था, यानी आधा चम्मच से थोड़ा कम। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो ज़्यादा पाउडर ऐड करें। तो यहाँ पे चाय में अच्छे से बॉईल आ चुका है। इसे हल्के से आधे सेकेंड के लिए पका लेंगे। उसके बाद गैस के फ्लेम को ऑफ करके स्ट्रेन करके सर्व करेंगे। और इस मसाले को ट्राई करके आपकी फीडबैक ज़रूर से सेंड करें। आप एक बार नहीं बार बार बनाएंगे इस मसाले को एक बार ट्राई करने के बाद। तो इसे हम सर्विंग कप्स में निकाल लेंगे स्ट्रेन करके, और इसे सर्व करें बिस्किट के साथ या नमकीन के साथ। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और लाइक एंड शेयर ज़रूर करें, और अपनी फैमिली के साथ इंजॉय करें इस चाय के सिप के साथ। और इस मसाले को ज़रूर ट्राई करें। तब तक मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़। थैंक्स फॉर वॉचिंग।